दोस्तों नेहरू प्लेस में आ गया 3090 ग्राफिक्स कार्ड। जिसको लेना है जल्दी आ जाओ, बाय करो जल्दी से, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा महंगा है, अफोर्डेबल हो तो प्लीज़ आओ। सस्ते से सस्ता सामान मिलता है भाई यहाँ। क्या क्या लिया है भाई आपने? ये हमने कुछ 1300 का सामान लिया, 1360। क्या क्या लिया है? पेन ड्राइव लिया आपने, माउस। हाँ भाई, चैनल भाई चैनल वी की ऐसे। तो गाइस ये देखो चालान कट चुका है नेहरू प्लेस मार्केट में 2000 रुपये का। इसलिए मास्क लगा के घूमो, देखो सब मास्क लगा रहे हैं इस टाइम। अब ये देखो ये भी पहले मास्क उतार रहा था, ये भी मास्क लगा रहा है। देखो कट चुका चालान, ये देखो कट गया। ये अंकल 2000 रुपये निकाल के देंगे अंकल अभी। तो खुद निकाल रखे हैं, देखो वो भी तो करो, तो खुद मार्क्स निकाल रखे हैं। सही से है, बना मत बनाओ। आपका कहाँ बना रहे हैं? तो हेलो दोस्तों, अभी हम आए हैं नेहरू प्लेस। तो अभी हम आपको ना ओवरव्यू देंगे एक ऊपर वाली मार्केट का और एक नीचे वाली मार्केट का। आपको कंपेयर करना है ये कौन सी मार्केट ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि बाय द वे यार मेरे ख्याल से ना बहुत सारी जो बोलेंगे कि नीचे वाली मार्केट ठीक नहीं है, ऊपर वाली मार्केट ठीक है। तो फर्स्ट आपको पहले मास्क लगाना है और फिर धीरे धीरे चलते हुए जाना है ऊपर की तरफ। और गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो मार्केट स्टार्ट हो जाती है सीधे से ऊपर चढ़ के आओगे, फिर सीधे चलना है। यहाँ से आप कंप्यूटर्स और एक्सेसरीज़ और होम थिएटर और बहुत सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं जो भी आपको चाहिए। और असेंबल्ड पीसी, लैपटॉप, सेकेंड हैंड सब कुछ मिलेगा। ये सारे शोरूम्स हैं जो असेंबल्ड पीसी में डील करते हैं। रिपेयरिंग का भी काम होता है, ठीक है। तो गाइस अभी हम ये सारी जितनी भी शॉप्स हैं, ये सारी शॉप्स आपको प्रिंटर्स, असेंबल कंप्यूटर्स के पार्ट, मदरबोर्ड हो गया, पीसी हो गया, ग्राफिक्स कार्ड हो गए। अभी लेटेस्ट आया है 390, वो भी आप ले सकते हो ग्राफिक कार्ड। आ जाओ। इस शॉप में स्पीकर्स भी अवेलेबल होते हैं। जो ऊपर वाली मार्केट है वहाँ पर स्पीकर से लेकर रिलेटेड बहुत सारे एक्सेसरीज, गेमिंग पार्ट्स। कंप्यूटर तो लेके गए आपके पास से? सामने फोटो इसका लिख लेना है। आजा। जो ग्राफिक्स कार्ड होते हैं वो सारे मिलेंगे ऊपर वाली मार्केट से ही लेना है, ग्राफिक्स कार्ड खासकर, ठीक है। और कंप्यूटर असेंबल करवाना चाहते हो शॉप में, ऊपर में ही आके करनी है। वाली मार्केट बाय द वे ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहती है, क्योंकि इसमें आपको ना ओरिजिनल प्रोडक्ट्स मिलते हैं। जो नीचे ना ज़्यादा रिपेयरिंग का काम रहता है, और नीचे अगर आपको मोबाइल रिपेयरिंग करवानी है तो वो बेस्ट है। क्योंकि अगर आपको कंप्यूटर या लैपटॉप की बात करें ना, तो ऊपर वाली मार्केट में ही इंश्योर करना अपने आप को कि आप सिक्योर रहोगे ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा। और ऊपर ना आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे जो कि जेन्युइन है, ओरिजिनल है। और एक्सेसरीज़ की बात करें तो ये भी बेस्ट मिलती है, नीचे फंस जाओगे। हाँ यही है, सही से है, बना मत बनाओ। अरे भैया आपका कहाँ बना रहे हैं? अट्रैक्शन ये जो है ना, ये कैबिनेट, ये सीरियसली बहुत महंगा है। यानी कि जो कैबिनेट की रेंज होती है ना, उस रेंज में ही शायद बहुत महंगा
कैबिनेट की उसके अकॉर्डिंग। हाँ तो ये बहुत ज़्यादा महंगा है, अफोर्डेबल हो तो प्लीज़ आओ। एक दो पीस ऑल इंडिया में मिलते हैं ना, ठीक है। 5 या 6 में बता देना WD में। मेरे पास की कर दिखाओ। रेट दिया मैं इसका 30,000 का है। उसमें एक बार यूट्यूब में दिखाएंगे 34,000 रुपये में हमने नहीं दिया। साल के नहीं है, साल के नहीं है। 3090 गाइस, ये 3090 ग्राफिक्स कार्ड भी आ गया है नेहरू प्लेस में, आप आके ले सकते हो अगर आपका गेमिंग पीसी है तो। हम क्या है, कंप्यूटर लैपटॉप स्टोर टीम यूपी 5 भैया का स्लोगन। ये सारी शॉप्स हैं जो आपको, नंबर 1। ये भी आपकी शॉप है। हाँ, सस्ते से सस्ते यहाँ पर मिलेंगे सारे पार्ट, जितने सस्ते ठीक है। एक से एक है, सारे बढ़िया कंप्यूटर यहाँ असेंबल करने के लिए सबसे सस्ते पार्ट्स मिल जाएंगे शॉप्स में, जो फर्स्ट फ्लोर में आपको यहाँ पर मिलेंगे। के रिटेलर सबसे सस्ते जो यहाँ से वो करवा सकते हैं आप, यहाँ से प्राइस पता कर लो, फिर वहाँ सारे लेटेस्ट जैसे असेंबल करवाना सबसे ज़्यादा यहीं से असेंबल होते हैं यहाँ पर। 60% पूरे कनाट प्लेस के सस्ते से सस्ता सामान मिलता भाई यहाँ। क्या क्या लिया है भाई आपने? ये हमने कुछ 1300 का सामान लिया, 1360। क्या क्या लिया है? पेन ड्राइव लिया आपने, माउस। हाँ भाई, चैनल भाई चैनल वी के ऐसे ले थोड़ा अंदर आके हैं फर्स्ट फ्लोर में। केबल से रिलेटेड आपको सारे कंप्यूटर में जितने भी केबल्स होते हैं वो सारी मिल जाएंगी शॉप्स में। तो हमारे यहाँ केबल, कनेक्टर, कन्वर्टर, एक्सेसरीज के लिए कॉन्टैक्ट अस। कार्ड दिखा दो। तो भाई भैया का ये कार्ड है श्री साईं कंप्यूटरॉनिक। तो इसमें एड्रेस दिख रहा होगा गाइज, आप आ सकते हो। भैया के पास केबल से रिलेटेड सारे प्रोडक्ट्स मिलेंगे आपको। किसी भी टाइप का केबल हो, कन्वर्टर हो, अडेप्टर हो, सारे अवेलेबल होते हैं। इन बेस्ट प्राइस भी। बेस्ट प्राइस। अगर लैपटॉप भी रिपेयर करवाना हो तो फर्स्ट फ्लोर में ही आना बेस्ट सजेशन रहेगा आपके लिए, क्योंकि फर्स्ट फ्लोर में ही जेन्युइन काम मिलेगा आपको और बेस्ट काम मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब आवर चैनल और लाइक करना मत भूलना। लाइक इज़ फॉर मोटिवेशन, ठीक है। और शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों में, क्योंकि ठीक है ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर में ये कंपैरिजन है कि यार कौन सी मार्केट ज़्यादा ठीक है, और बेस्ट है कि आप सेकंड फर्स्ट फ्लोर में ही विजिट करो, बेस्ट है, ठीक है। जितने भी आपको हार्डवेयर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं ना, वो नेहरू प्लेस के फर्स्ट फ्लोर में ज़्यादा अच्छे मिलेंगे और बेस्ट प्राइस पे मिलेंगे। और MK की शॉप है अंकल की, और कैबिनेट देख लो, अगर 8 GB में भी मिल जाएंगे और बेस्ट प्राइस, बेस्ट फॉर फर्स्ट फ्लोर ओनली। ये हाँ ये आपको पड़ेगा 16,000 रुपये का। 16,000 का। कितने, दो है या एक है? तो ये और ये भैया आला भैया, ये 14,000 रुपये का, दोनों 14,000 का। ये 28,000 रुपये। ये 28,000 का है। ये देखो वहीं चल देखो भैया आला बड़ा वाला ये 21,000 रुपये। 21,000 का। विजय गाइस, यहाँ पर आपको नेहरू प्लेस के फर्स्ट फ्लोर में आपको ऑथराइज्ड और बेस्ट डीलर्स मिलेंगे जो आपको बेस्ट प्राइस कन्वर्ट करके देते हैं, ठीक है। हंस के देखो पहले। ये कोरोना बाढ़ का चक्कर में लॉकडाउन क्यों करवा रहे हो? बताओ पब्लिक, बताओ क्या खाएगा? ये देखो कैसी देखो। चल गेमिंग माउस भी मिलते हैं नेहरू प्लेस की, जो फर्स्ट फ्लोर है वो इसीलिए फेमस है क्योंकि यार यहाँ पर जेन्युइन प्रोडक्ट्स के साथ आपको ना बहुत सारी एक्सेसरीज बहुत अच्छे कॉस्ट में मिल जाती है और प्राइस में भी, ठीक है। जैसे ये सारे गेमिंग माउस है, आपका बजट और सब कुछ अगर आप लेके भी चलो ना, फिर भी आपको बेस्ट प्राइस में दे देंगे यहाँ पर। आया G10S ट्रेडिंग एंड सर्विसेज
यहाँ पर भैया के पास ना सारे एक्सेसरीज मिलेंगे आपको, मदरबोर्ड से लेकर। न्यू शॉप खुली भैया? 3-4 साल पुरानी हो गई है भैया की शॉप। हेलो, ये नहीं ले ली। कुछ सामान वामान देना क्या मैडम? तो गाइस अगर आप कंप्यूटर लेने की सोच रहे हो और तो कॉस्ट टू कॉस्ट में जरूर विजिट कर लेना एक बार, क्योंकि कॉस्ट टू कॉस्ट यहाँ की नेहरू प्लेस की बेस्ट शॉप्स में से एक है। अगर आपको असेंबल पीसी या अगर आपको कोई भी एक्सेसरीज चाहिए हो जो कंप्यूटर से रिलेटेड हो या लैपटॉप से रिलेटेड हो या कोई भी प्रोडक्ट, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में डील करती है। कॉस्ट टू कॉस्ट बेस्ट है, ठीक है, और भी बेस्ट है, लेकिन आपका कंपैरिजन अगर आप करके खुद देख सकते हो, ठीक है। आप अपना बजट लेके आओगे 40-50, इतने में आपका बेस्ट असेंबल पीसी बना देंगे यहाँ पर। तो गाइस ये देखो चालान कट चुका है नेहरू प्लेस मार्केट में 2000 रुपये का। इसलिए मास्क लगा के घूमो, देखो सब मास्क लगा रहे हैं इस टाइम। अब ये देखो ये भी पहले मास्क उतार रहा था, ये भी मास्क लगा रहा है। देखो कट चुका था चालान, ये देखो कट गया। ये अंकल अंदर 2000 रुपये निकाल के देंगे अंकल अभी। ये देखो निकाल रखे हैं, तो देखो वो भी तो करो, तो कुछ मार्क्स निकाल रखे हैं। ये कोट पैंट मिल जाते हैं यहाँ पर नेहरू प्लेस में। रेंट पे देखो, रेंट इज नॉट अवेलेबल। आपको कुछ बोलना है? Do subscribe my channel also, VKS special, something special. Bye bye. बाय बाय, लव यू टू। तो ये गाइस ये भैया हमारे साथ हैं, ये वीके स्पेशल है। तो हम भैया की दुकान पे आ रखे हैं अभी, देखते हैं भैया का क्या सामान मिलता है।